अगर आपके घर में किसी को डायबिटीज है तो पूछिए उनसे कि उन्होंने लास्ट टाइम अपने कान कब चेक करवाए, क्योंकि डायबिटीज हमारे इनर ईयर की छोटी छोटी ब्लड वेसल्स को भी डैमेज करता है, बिल्कुल वैसे ही जैसे वो आंखों और किडनीज को अफेक्ट करता है। और ये प्रोसेस धीरे धीरे होता है बिना किसी फिजिकल सिम्टम्स या वार्निंग के। इंडियन डायबिटीज पेशेंट्स पर हुई स्टडीज में देखा गया कि लगभग 10 में से 7 लोग को मेजरेबल हियरिंग लॉस है। और सबसे सरप्राइजिंग बात यह है कि उनमें से ज्यादातर लोगों को अपने हियरिंग लॉस का अंदाजा ही नहीं था। एंड ऑनेस्टली एक हेल्थ केयर प्रोफेशन में होने के नाते मुझे सबसे ज्यादा यही चीज परेशान करती है कि शुगर लेवल्स रेगुलरली चेक होते हैं, किडनीज रेगुलरली चेक होती है, आई साइट तक भी मॉनिटर करते हैं, लेकिन हियरिंग उसका टेस्ट अक्सर मेंशन भी नहीं किया जाता। इसीलिए अगर आपको या आपके घर पे किसी को डायबिटीज है तो हर साल एक हियरिंग टेस्ट को अपने रूटीन चेकअप में जरूर इंक्लूड कीजिए। और ये वीडियो उनको जरूर भेजिए जो डायबिटीज मैनेज कर रहे हैं। और हियरिंग हेल्थ के बारे में एविडेंस बेस्ड इन्फॉर्मेशन के लिए सिन्वा हियरिंग को फॉलो करिए।